आपके दो तरीके से हमने कहा कि हार्ट में जो साउंड, वैसे तो 4 साउंड प्रोड्यूस होती हैं, बट प्रीडोमिनेंटली जिनको हम सुन सकते हैं वो 2 ही साउंड है, दैट इज द S1 और S2 जिसे अपन रिप्रेजेंट करते हैं, और जिसे लव और डव यानी फर्स्ट हर्ट साउंड और सेकंड हर्ट साउंड के नाम से हम जानते हैं। साथ में आप लोगों को ये ध्यान रखना है, मैंने बोला था कि जो भी हर्ट साउंड प्रोड्यूस होती हैं दे ऑल प्रोड्यूस ड्यू टू द क्लोजर ऑफ वॉल्व, यानी हर्ट की जो साउंड सुनाई दे रही है आपको, हर्ट साउंड जो सुनाई दे रही है उसके पीछे क्या रीज़न है, आपको ये बात याद रखनी है कि हर्ट की जो साउंड सुनाई देती हैं दे प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजर ऑफ वॉल्व, दे प्रोड्यूस, ये बात याद रखनी है, प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजर ऑफ वॉल्व, यानी जो वॉल्व हैं, रिस्पेक्टिव वॉल्व हैं, उनके क्लोज होने की वजह से हमें हर्ट साउंड सुनाई देती हैं। ये बातें मैंने कल तुम लोगों को बताई थी। अब मैंने ये बताया था कि जो नॉर्मल साउंड है लव डव, इसके अलावा कोई भी अगर साउंड प्रोड्यूस होती है, एनी एबनॉर्मल साउंड अदर देन द नॉर्मल हर्ट साउंड यानी लव डव के अलावा, तो उसको मैंने कहा था कि इसे अपन कहते हैं मरमर। क्या मैंने ये सारी बातें यहाँ तक बताई थी? मरमर क्या है, मरमर के बारे में मैंने जिक्र किया था क्या? ठीक है, तो आप लोगों को याद रखना है कि मरमर के आगे लिखेंगे, क्योंकि आज का लेक्चर इसी के इर्द गिर्द घूमेगा, एनी एबनॉर्मल साउंड, क्योंकि नॉर्मल साउंड जो है वो तो अपन हम बात करेंगे अभी, लेकिन अगर इस नॉर्मल साउंड के अलावा कोई साउंड प्रोड्यूस होती है किसी भी प्रकार की, एनी एबनॉर्मल साउंड, उसे अपन क्या कहते हैं? एनी एबनॉर्मल साउंड इज नोन एज, शॉर्ट में ऐसे ही लिख लेंगे, नोन एज मरमर। यानी जो मरमर है ये कुछ अलग नहीं है, यानी कोई भी जो नॉर्मल साउंड है हमारी हार्ट की, उसके अलावा कोई भी साउंड प्रोड्यूस हो रही है उसे मरमर कहते हैं। इतना तुम लोगों को याद रखना है। अब मैं तुम लोगों से कुछ बेसिक सी बातें और पूछना चाहूँगा कि जो मरमर का प्रोडक्शन है ना, जो मरमर प्रोड्यूस हो रही है उसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है। अगर मरमर की बात करें तो सबसे पहले तुम्हें बेसिकली मैं 2 सेकंड के लिए फिजिक्स में लेके चलता हूँ और वहाँ से एक छोटा सा प्रिंसिपल अपन याद करते हैं, हम लोगों ने सबने पढ़ा है ना। जैसे मान लो बर्नौली प्रिंसिपल सब लोगों ने पढ़ी है, वहाँ से ही इसी को थोड़ा सा समझना है कि ये एक ट्यूब है, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो ब्लड वेसल्स में रन कर रहा है। तो ब्लड वेसल्स में ये जब ब्लड रन करता है तो हमने 2 तरीके के फ्लो पढ़े थे फिजिक्स में, अगर याद कर पा रहे हो। हमने पढ़ा था स्ट्रीमलाइन फ्लो और दूसरा पढ़ा था टर्बुलेंट फ्लो। क्या ये शब्द किसी को याद आ रहे हैं? क्या ये बात समझ में आ रही है जो मैं 2 शब्द प्रयोग कर रहा हूँ? हाँ, यानी हमने पढ़ा था कि एक होता है स्ट्रीमलाइन फ्लो, स्ट्रीमलाइन फ्लो, और दूसरा है आपका स्ट्रीमलाइन फ्लो, स्ट्रीमलाइन फ्लो, और दूसरा है आपका टर्बुलेंट फ्लो। ठीक है, टर्बुलेंट फ्लो, यानी सिंपल भाषा में अगर मैं इसे समझाने की कोशिश करूं आप लोगों को, तो स्ट्रीमलाइन का फ्लो का मतलब हमने कुछ ऐसा पढ़ा था कि ऑल मॉलिक्यूल्स रन्स लाइक दिस, यानी सारे मॉलिक्यूल्स एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, और इसे हम कह रहे हैं स्ट्रीमलाइन फ्लो। लेकिन टर्बुलेंट में क्या होता था? टर्बुलेंट में आपका इस तरीके से कुछ रन करता था, यानी जो आपके फ्लो होने की गति है वो क्या होती थी, ये कह सकते हो कि वो स्ट्रीमलाइन होकर के, एक रेखा में न होकर के डिफरेंट डायरेक्शन से उसमें जो का फ्लो होता था, उसे अपन टर्बुलेंट फ्लो कहते थे। क्या ये शब्द समझ में आ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? अगर आपकी ब्लड वेसल्स में एक पेस में ब्लड बह रहा है तो उसको बोलते हैं स्ट्रीमलाइन फ्लो, लेकिन अगर ये एक पेस से फ्लो नहीं हो रहा है, अगर ये किसी ये कह सकते हो कि बाधा के साथ फ्लो हो रहा है, डिफरेंट डायरेक्शन से ब्लड फ्लो हो रहा है, एक दूसरे को क्रॉस कर रहा है, तो इसको बोलते हैं टर्बुलेंट फ्लो। क्या ये बात समझ में आ रही है तुम लोगों के? क्या ये बात समझ में आ रही है भैया, स्ट्रीमलाइन फ्लो? ठीक है, तो अब इस स्ट्रीमलाइन फ्लो और टर्बुलेंट फ्लो से भैया फिजिक्स का हमारे इसका क्या लेना देना है? तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जब ब्लड हमारी आर्टरीज के अंदर फ्लो होता है, अगर ये स्ट्रीमलाइन ब्लड फ्लो होगा, इन दैट केस देयर विल बी नो साउंड प्रोडक्शन। तो आप लिखेंगे इन केस ऑफ स्ट्रीमलाइन ब्लड फ्लो। अभी इसका मतलब समझाऊंगा। स्ट्रीमलाइन ब्लड फ्लो, स्ट्रीमलाइन ब्लड फ्लो, जब स्ट्रीमलाइन में ब्लड फ्लो होता है, नो साउंड प्रोडक्शन, ऐसे लिखेंगे नो साउंड प्रोडक्शन, यानी यहाँ किसी भी प्रकार की कोई भी साउंड प्रोड्यूस नहीं होती है। और याद रखना कि स्ट्रीमलाइन फ्लो में मैं लिख रहा हूँ
कि भैया कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होती है, इसका मतलब स्ट्रीमलाइन फ्लो इज ओनली पॉसिबल व्हेन देयर इज नो ऑब्लिटरेशन इन द ल्यूमेन ऑफ आर्टरी। अगर यहाँ इस ल्यूमेन ऑफ आर्टरी में कोई भी ऑब्लिटरेशन नहीं होगा, कोई भी रुकावट नहीं होगी, तभी संभव है कि ये ब्लड फ्लो स्ट्रीमलाइंड हो। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने ये बनाया है, दूसरा मैं आपको डायग्राम ड्रॉ करके दिखा रहा हूं कि अगर आपकी आर्टरीज में, अगर आपकी ब्लड वेसल्स में, मान लो सपोज दैट यहाँ एक तरीके का प्लग बना हुआ है लाइक दिस, है ना, अभी इस पे हम चर्चा करेंगे। इस तरीके से इंटरमिटेंट आपकी आर्टरीज में प्लग बने हुए हैं और यहाँ पर अगर ब्लड फ्लो होगा तो सपोज दैट ये मॉलिक्यूल यहाँ तक तो सही जाएगा, यहाँ तक सही जाएगा। फिर क्या होगा, ये मॉलिक्यूल्स लाइक दिस और ये मॉलिक्यूल्स लाइक दिस। तो जहाँ स्पेस कम होता है, ध्यान रखेंगे, वहाँ स्पीड क्या हो जाती है, A1 B1 एक प्रिंसिपल फिजिक्स में पढ़ा होगा, इसीलिए मैंने कहा था एरिया और वेलोसिटी का रिलेशन। तो आपको याद रखना है कि जहाँ पे स्पेस कम होगा वहाँ पे क्या हो जाएगी, वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी। तो इस तरीके से जब आर्टरी की नैरोइंग होती है, जब आर्टरी के अंदर एथेरोस्क्लेरोसिस होती है, डिपोजिशन ऑफ फैट और कैल्शियम सॉल्ट होता है, उसकी वजह से ब्लड के अंदर एक गति प्रोड्यूस होती है, ब्लड के अंदर एक मोशन प्रोड्यूस होता है, जिसे मैंने नाम दिया है टर्बुलेंट ब्लड फ्लो। मैंने नहीं, समझना है आपको ये पैथोलॉजी। यानी नॉर्मल आर्टरी के अंदर ब्लड प्रोड्यूस होता है, ब्लड रन करता है, देन देयर इज नो साउंड प्रोडक्शन। लेकिन अगर यही ब्लड फ्लो हो रहा है किसमें, आपकी नैरोइंग आर्टरी में, नैरो आर्टरी आपकी जो नैरो हो चुकी है उसके अंदर प्लग का फॉर्मेशन हो चुका है, in that case there will be a production of sound which is known as the turbulent blood flow। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मैं जो कहना चाह रहा हूँ वो समझ पा रहे हो कि एक नॉर्मल आर्टरी में और एक ऑब्लिटरेटेड आर्टरी में कैसे डिफरेंस क्रिएट हो रहा है? क्या ये बात समझ में आ रही है तुम लोगों की? हाँ और ना? ठीक है। तो जो आपकी एबनॉर्मल ब्लड फ्लो की वजह से साउंड प्रोड्यूस हो रही है उसे अपन कह रहे हैं टर्बुलेंट ब्लड फ्लो। और इसी टर्बुलेंट ब्लड फ्लो की वजह से, नीचे लिखेंगे ड्यू टू दिस, एक नोट लगा के लिखेंगे ड्यू टू, यहाँ पे नोट लगाएंगे और लिखेंगे कि ड्यू टू दिस टर्बुलेंट ब्लड फ्लो, टर्बुलेंट ब्लड फ्लो there is production of an abnormal sound, which is known as मरमर। इंपॉर्टेंट पॉइंट है भैया, ध्यान रखेंगे, क्योंकि अभी तक हमने डिटेल में 12th की क्लास ले लो या नीट की तैयारी के दौरान आपने ये शब्द जरूर सुना होगा, लेकिन वहां आपने केवल ये सुना होगा कि ब्लड के बैक फ्लो होने की वजह से, ब्लड के लीक होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे मरमर कहते हैं। खासकर जब आपने रूमेटिक हार्ट फीवर पढ़ा होगा या रूमेटिक हार्ट डिजीज पढ़ी होगी, वहां पे ये बातें की होंगी। लेकिन आज मैं थोड़ा सा जो मिसकॉन्सेप्शन है उसको तोड़ने की कोशिश करूंगा और एग्जैक्ट चीजें समझाने की कोशिश करूंगा। आप लोगों को याद रखना है कि अगर मेरी आर्टरी में किसी भी तरीके का ऑब्लिटरेशन है, किसी भी तरीके का कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन है, उस केस में आर्टरी के द्वारा एक साउंड प्रोड्यूस होती है, उस साउंड को मैं मरमर कहता हूँ। ये ब्लॉकेज, ये एबनॉर्मलिटी ब्लड वेसल्स के लेवल पर हो सकती है, ये आर्टरी के लेवल पर हो सकती है, यानी ब्लड वेसल्स में आर्टरी और वेन दोनों को तुलना कर रहे हैं। ये आपके हार्ट के लेवल पर भी हो सकती है, यानी हार्ट के अंदर भी ऐसा हो सकता है। यानी अभी फिलहाल आपको इतना याद रखना है कि जब नॉर्मली हेल्दी व्यक्ति के शरीर में ब्लड का फ्लो होता है तो किसी भी प्रकार की कोई भी साउंड सुनाई नहीं देती है। क्या साउंड होती है? तो आपको याद रखना है साउंड तो होती है लेकिन वो परसेप्टेबल नहीं है, यानी उसे अपन महसूस नहीं कर सकते एक हेल्दी व्यक्ति में। लेकिन अगर कोई भी साउंड प्रोड्यूस हो रही है तो उस साउंड को क्या बोलते हैं अपन? उस साउंड को बोलते हैं मरमर। क्या बात क्लियर हो रही है? क्या मैं मरमर को समझा पा रहा हूं कि मरमर क्या है? एनी एबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस ड्यू टू ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ ब्लड फ्लो, उसे मरमर कहते हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है तुम लोगों को? अरे क्या बात समझ में आ रही है भैया? ओके, अब एक हेडिंग डालेंगे, दैट इज द टाइप ऑफ मरमर। इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से लिखेंगे इस बात को। टाइप ऑफ मरमर।
यानी जो मरमर साउंड है इसके क्या टाइप हैं। अगर कल का लेक्चर तुमने सही ध्यान से सुना है तो मेरी वो 4 बातें बहुत अच्छे से ध्यान रखना। मैंने बताया था कि हार्ट में 4 एरिया ऐसे हैं जिसमें मैंने आपको आयोटिक एरिया बताया, मैंने आपको पल्मोनरी एरिया बताया, मैंने आपको मिट्रल एरिया बताया, मैंने आपको ट्राइकस्पिड एरिया बताया। उन 4 एरियाओं के इर्द गिर्द ही ध्यान रखना जितना भी हार्ट का जो ऑस्कल्टेशन का प्रोसेस है, डायग्नोसिस का प्रोसेस है, इसके इर्द गिर्द ही रन करता है। चाहे आप यूजी लेवल पे पढ़ लो चाहे पीजी लेवल पे पढ़ लो, किसी भी स्टैंडर्ड बुक को उठा के देख लेना, चीज़ें यहीं पर ख़त्म होंगी। लेकिन आप ध्यान से आपको इन चीज़ों को समझना है। जब मैं टाइप ऑफ मरमर की बात कर रहा हूँ तो टाइप ऑफ मरमर का मतलब यानी ब्लड फ्लो के दौरान कोई एबनॉर्मल साउंड होती है उसको तो बॉस आपने बताया कि मरमर कहते हैं। टाइप में आप क्या कहना चाहते हैं, तो टाइप में आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। जब टाइप ऑफ मरमर की मैं बात कर रहा हूँ तो पहला टाइप आप लिखेंगे जिस पे अपन कहेंगे सिस्टोलिक मरमर। सिस्टोलिक मरमर। अब इतना मैं तुम लोगों से उम्मीद करता हूं, मैं जानता हूं कितना तुम लोगों को आता है। सिस्टोलिक मरमर यानी हार्ट के अंदर जब सिस्टोलिक प्रोसेस होती है, कॉन्ट्रैक्शन की प्रोसेस होती है, उस दौरान अगर कोई साउंड प्रोड्यूस होगी दैट विल बी द सिस्टोलिक मरमर, एज सिंपल एज। अब आगे देखेंगे, यानी बात की मैंने कि जब सिस्टोलिक प्रोसेस हो रही है हार्ट में, जब कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की जो प्रोसेस होती हैं अपन उसको बोलते हैं सिस्टोलिक और डायस्टोलिक। तो पहली बात मैंने की सिस्टोलिक मरमर, और सिस्टोलिक मरमर में ड्यूरिंग द सिस्टोल, तो यहां लिख लेंगे, वैसे तुम लोग जानते ही हो, ड्यूरिंग सिस्टोल या कॉन्ट्रैक्शन, ड्यूरिंग सिस्टोल या कॉन्ट्रैक्शन। नेक्स्ट वन इज द डायस्टोलिक मरमर। डायस्टोलिक मरमर क्या है? डायस्टोलिक मरमर तो इसी में भी आप सेम बात लिखेंगे, ड्यूरिंग द डायस्टोल, ड्यूरिंग डायस्टोल। और मुझे उम्मीद है कितना सब लोग जान रहे हैं डायस्टोलिक और सिस्टोल में, भैया किसी को कंफ्यूजन तो नहीं है? सिस्टोल और डायस्टोल का मतलब तो सभी जानते हैं जहां तक है, किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो बता दो। हार्ट के अंदर कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रोसेस को सिस्टोल और डायस्टोल कहते हैं। अब मैं बात कर रहा हूं, आप लोगों से बताया कि सिस्टोलिक मरमर, अनदर वन इज द डायस्टोलिक, एंड थर्ड वन इज द कंटिन्यूअस मरमर। इंपॉर्टेंट है भैया, कंटिन्यूअस एक हार्ट में साउंड प्रोड्यूस होगी दैट विल बी द कंटिन्यूअस मरमर। और कंटिन्यूअस मरमर में क्या लिखेंगे, क्योंकि हार्ट में कंटिन्यूअसली 2 ही प्रोसेस ऑपरेट होते हैं, और वो 2 प्रोसेस कौन से हैं आपको याद रखना है, ड्यूरिंग बोथ, ड्यूरिंग बोथ, दैट इज सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक। यानी आपको याद रखना है कि सिस्टोल और डायस्टोल दोनों के दौरान अगर कोई साउंड प्रोड्यूस हो रही है तो उसको अपन क्या कहेंगे, उसको अपन कहेंगे कंटिन्यूअस मरमर। अगर केवल सिस्टोल के दौरान साउंड प्रोड्यूस हो रही है तो अपन उसको कहेंगे सिस्टोलिक मरमर। अगर सिस्टोल और डायस्टोल दोनों के दौरान प्रोड्यूस हो रही है देन इट इज नोन एज द कंटिन्यूअस मरमर। क्या मेरी बात क्लियर हो रही है? क्या मैं ये समझा पा रहा हूं कि क्या बोलना चाह रहा हूं मैं? अगर कंटिन्यूअस साउंड आपको सुनाई दे रही है, एक एबनॉर्मल साउंड सुनाई दे रही है, दैट इज द कंटिन्यूअस मरमर व्हिच विल बी हर्ड ड्यूरिंग द सिस्टोल एज वेल एज डायस्टोल। अब आपको याद रखना है कि जब आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, आप यहां लिखेंगे वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, और लिखेंगे वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। यानी वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन और वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन के दौरान आपका इसी वेंट्रिकुलर कॉन्स्ट्रिक्शन को ही या कॉन्ट्रैक्शन को अपन सिस्टोल कहते हैं, और जो आपका वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन है इसे अपन क्या कहते हैं, डायस्टोल कहते हैं। तो ये 2 बातें आप लोगों को बिल्कुल सिंप्लीफाई वे में पता होनी चाहिए। अब मैंने इन बातों को इसीलिए समझाया है क्योंकि जब भी ब्लड फ्लो होगा, अगर ये किसी बाधा रहित ब्लड फ्लो हो रहा है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, तो आपको कोई साउंड नहीं आने वाली है। लेकिन जब कोई साउंड आ रही है, यानी हम मरमर की बात करें, इसका मतलब कोई ना कोई एबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस हो रही है, और उस एबनॉर्मल साउंड के प्रोड्यूस होने को ही अपन मरमर कहते हैं। अब इसी सीक्वेंस में हर्ट साउंड ड्यू टू द रिगर्टेशन। रिगर्टेशन का शब्द वैसे तो ये अंग्रेजी का शब्द है ना,
तो यहाँ पे आप लिखेंगे हर्ट साउंड ड्यू टू रीगर्गिटेशन ऐसे लिखेंगे, रीगर्गिटेशन। मुझे कोई बताना चाहेगा तुम लोगों में से व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रीगर्गिटेशन? रीगर्जिटेशन या रीगर्गिटेशन कुछ भी पढ़ सकते हैं भैया, है ना? जो थोड़ा सा अंग्रेजी में तेज है वो अपना निकाल लें। मतलब रीगर्गिटेशन का मतलब बता सकते हैं? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रीगर्गिटेशन? एनीवन? व्हाट इज द रीगर्गिटेशन? अगर आता है तो इमीडिएटली कोई जवाब देंगे तुरंत, बिना टाइम वेस्ट किए। व्हाट इज द रीगर्गिटेशन? आवाज नहीं आ रही है सही से भाई, थोड़ा सा तेज बोलो, आवाज कम आ रही है तुम्हारी। रीगर्गिटेशन का मतलब सीधा सा भैया, सिंपल भाषा में अभिज्ञान बता रहे हैं, बिल्कुल सही, दैट इज द बैक फ्लो, यानी किसी चीज का बैक फ्लो होना। हालांकि पहले भी किसी ने बताया, वो बिल्कुल सही बताया है। तो तुम लोगों को ध्यान रखना है, रीगर्गिटेशन का मतलब होता है बैक फ्लो से। अब मैं एक यहाँ पे सुंदर सा एक फ्लो चार्ट, एक डायग्राम बनाने जा रहा हूँ आपके हर्ट का, उस पर आप ध्यान देंगे और रीगर्गिटेशन की प्रोसेस को समझेंगे। सपोज दैट ये हमारा हर्ट है 4 चेंबर, और इस 4 चेंबर हर्ट में आपको याद रखना है, मैंने बताया था कि अपर दोनों एट्रिया होते हैं, लोअर वेंट्रिकल्स होते हैं। एट्रिया एंड वेंट्रिकल्स आर कनेक्टेड बाय, तो राइट साइड में आप जानते हो ट्राइकस्पिड वॉल्व होते हैं, और आपके लेफ्ट साइड में बाइकस्पिड या मिट्रल वॉल्व होते हैं। तो अब आपको याद रखना है कि मान लो इस एट्रिया से ब्लड का फ्लो होकर के वेंट्रिकल्स में आता है, एट्रिया से ब्लड फ्लो वेंट्रिकल्स में आता है, और इस वेंट्रिकल्स में ब्लड फ्लो होने के लिए यहाँ पे वॉल्व लगे हुए हैं। इसी तरीके से यहाँ पर ये ब्लड आता है। अब आपको याद रखना है कि ब्लड जनरली ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, लेकिन जब आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है ये वाला एरिया, तब ब्लड नीचे आ रहा है। और जब वेंट्रिकल इसी तरीके से आपके यहाँ ये वॉल्व सेमिलुनर वॉल्व हैं, यहाँ से यानी वेंट्रिकल से ब्लड जब इधर जाएगा पल्मोनरी आर्टरी या आपके आयोटा में जाएगा, तो उस दौरान क्या होता है, ये वॉल्व क्लोज हो जाते हैं और आपको नॉर्मल हार्ट साउंड सुनाई देती है। लेकिन अगर किसी कारण से ये वॉल्व आपका क्लोज नहीं होता है या पार्शियली क्लोज होता है, तो उस दौरान एक साउंड प्रोड्यूस होगी जिसे मैंने एबनॉर्मल साउंड कहा है। यानी कहने का मतलब यहाँ पे आपको मरमर सुनाई देगी। अब आपको याद रखना है कि इसको बोलते हैं, अगर इस जगह पर ये प्रॉब्लम हो रही है तो ये एरिया कौन सा है भैया? तो आपको याद रखना है दिस इज ट्राइकस्पिड रीगर्गिटेशन, ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन। मैंने तुम लोगों को बताया था, जो एरिया मैं बार बार कह रहा हूं, कल के लेक्चर की बात को ध्यान रखना है, इन 4 एरियाओं को आपको हाईली सेंसिटिव तरीके से समझना सुनना आना चाहिए। ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन, यानी अगर इस एरिया में आपको साउंड सुनाई दे रही है, आपको, हालांकि अभी मैं बताऊंगा, ध्यान रखना है, लेकिन क्योंकि मैं अभी एरिया के बारे में बात कर रहा हूं, वॉल्व के बारे में बात कर रहा हूं, तो अगर इस जगह साउंड सुनाई दे रही है, दैट इज ड्यू टू द ट्राइकस्पिड रीगर्गिटेशन। अगर इसी तरीके से ये साउंड आपको यहां सुनाई दे रही है, तो आपको याद रखना है दैट इज द पल्मोनरी रीगर्जिटेशन, पल्मोनरी रीगर्जिटेशन, रीगर्गिटेशन। अब ये बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी, क्योंकि पल्मोनरी क्यों कह रहा हूं कि यहां से आपके राइट वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी में रन कर रहा है। इसी तरीके से अगर आपकी यहां पर साउंड सुनाई दे रही है, दैट इज द मिट्रल रीगर्गिटेशन, मिट्रल रीगर्गिटेशन। इसी तरीके से आपकी अगर ये साउंड यहां सुनाई दे रही है, दैट इज द आयोटिक रीगर्गिटेशन। क्या ये 4 एरिया आप लोग दोबारा से समझ पा रहे हैं? ये 4 कौन से एरिया में बता रहा हूं? जो हर्ट के अंदर 4 वॉल्व हैं, यहाँ पे आपका आयोटिक वॉल्व है, यहाँ पे आपका मिट्रल वॉल्व है, यहाँ पे आपका पल्मोनरी वॉल्व है, या ऊपर अगर जाएंगे तो ट्राइकस्पिड वॉल्व है। ये बातें, सॉरी, ये वाल्व जो है आपके कौन से हैं? दैट इज योर सेमिलुनर वॉल्व। तो आपको सिर्फ इतना समझना है कि ये आयोटा में ब्लड फ्लो हो रहा है तब प्रोड्यूस हो रही है,
ये आपका पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड फ्लो हो रहा है तब प्रोड्यूस हो रही है, ये आपका राइट एट्रिया से राइट वेंट्रिकल्स में आ रहा है तब प्रोड्यूस हो रही है, ये आपका लेफ्ट एओर्टा से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है तब ये साउंड प्रोड्यूस हो रही है। तो आपको रीगर्जिटेशन का मतलब समझ में आया कि क्या हो रहा है, यानी ब्लड नॉर्मली इधर आएगा, ध्यान रखना, लेकिन जब ये वॉल्व क्लोज होगा, इस वॉल्व के क्लोज होने की वजह से, जैसे मैंने अभी डायग्राम आपका रीड्रॉ किया था, इसको फिर बता रहा हूं कि नॉर्मली ब्लड आपके एट्रिया से वेंट्रिकल्स में आता है, लेकिन अगर ये वॉल्व क्लोज नहीं होंगे प्रॉपरली तो ब्लड का बैक फ्लो हो जाएगा इस तरीके से, इसी को रिगर्गिटेशन कह रहे हैं। इसी तरीके से मैं नीचे इस डायग्राम को फिर यहाँ समझा रहा हूँ कि नॉर्मली आपके वेंट्रिकल से ब्लड जाना चाहिए था आपके सक्सेसिवली एओर्टा में, और यहाँ आपके वॉल्व का क्लोज हो जाना चाहिए था, सेमिलुनर वॉल्व बंद हो जाना चाहिए। लेकिन अगर सेमिलुनर वॉल्व बंद नहीं होता है तो एओर्टा से बैक ब्लड का फ्लो होगा, इट विल बी इनटू द वेंट्रिकल्स, और इसी को बोलते हैं आयोटिक रीगर्गिटेशन, यानी जिस जगह से बैक फ्लो हो रहा है उसको अपन कहते हैं रीगर्गिटेशन। और इस रीगर्गिटेशन की वजह से एक साउंड प्रोड्यूस हो रही है, उसी साउंड को अपन को याद रखना है कि वो मरमर है, कुछ और नहीं। क्या मेरी बात क्लियर हो रही है? क्या मैं ये एरिया समझा पा रहा हूं सही से तुम लोगों को? ठीक है, अब हम इसी में आगे चलते हैं। यानी एक प्रोसेस तो हमने पढ़ी है, दैट इज द रीगर्गिटेशन, अनदर वन इज द स्टेनोसिस। अब दूसरा जो शब्द हमें सुनना है या समझना है उसको अपन बोलते हैं स्टेनोसिस। स्टेनोसिस क्या है? तो आपको हेडिंग लगानी है हर्ट साउंड ड्यू टू स्टेनोसिस। अब ये जो जिस तरीके से रीगर्गिटेशन था, इसी तरीके से एक शब्द है स्टेनोसिस। अब जब भी आप किसी की रिपोर्ट देखोगे या आप जो है किसी का कोई एंजियोग्राफी देखोगे, है ना, तो वहाँ पे आपको ये शब्द फ्रीक्वेंटली मिलेगा, या आप क्लिनिकल की कोई बुक पढ़ोगे तो वहाँ पे ये शब्द मिलेगा, स्टेनोसिस, रीगर्गिटेशन। तो ये टेक्निकल वर्ड हैं जो अपन को सिंपल भाषा में समझने आने चाहिए। स्टेनोसिस का मतलब क्या होता है? कोई बताना चाहेगा? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टेनोसिस? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टेनोसिस? यस, इन्होंने बिल्कुल सही बताया है। नाजरा ने बताया कि भैया नैरोइंग ऑफ वॉल्व, बिल्कुल सिंपल भाषा में यही याद रखना है कि नैरोइंग ऑफ वॉल्व, अगर हमारे हार्ट के जो वॉल्व हैं वो नैरो हो जाएंगे, पतले हो जाएंगे, तो उसी को बोलते हैं स्टेनोसिस। हालांकि इसके पीछे की पैथोलॉजी क्या है उस पर अपन चर्चा करेंगे। ये कैल्शियम मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब की वजह से हो सकते हैं, जब थायराइडिज्म, हाइपोथायरॉयडिज्म और हाइपरथायरॉयडिज्म के केस में, यानी कहने का मतलब कैल्शियम मेटाबॉलिज्म आपकी अगर गड़बड़ होती है उसकी वजह से, वायरल इन्फेक्शन की वजह से, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से, इस पर हम बाद में चर्चा करेंगे। फिलहाल हमें ये समझना है, हालांकि ये एजिंग से भी होते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना, एजिंग भी स्टेनोसिस के लिए रेस्पॉन्सिबल है। जितनी स्फूर्ति के साथ, जितनी ताकत के साथ आज हमारा हार्ट धड़क रहा है, आने वाले समय में उतनी स्ट्रेंथ से, उतनी स्पीड से कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेगा, क्योंकि उस पर एजिंग का इफेक्ट होता है। तो वो एक नॉर्मल फिजियोलॉजी है, उस पर बहुत ज़्यादा भी चर्चा हम नहीं करेंगे। लेकिन हमें सिंपल वे में ये समझना है कि भैया स्टेनोसिस का मतलब होता है वॉल्व का नैरो हो जाना, वॉल्व का सिकुड़ जाना। सिंपल भाषा में तुम लोग सुनोगे गांव देहात में पेशेंट जब कहीं बाहर दिखा के आते हैं, बिकॉज ये ऐसी प्रोसेस है, रिगर्गिटेशन और स्टेनोसिस बोथ ऐसी प्रोसेस हैं कि इनका अभी मैं क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन बताऊंगा, तो ज़्यादातर हम लोग इसको ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं, खासकर सिंपल जो आपके जनरल फिजिशियन है वो तो पहचान ही नहीं पाते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अभी करेक्टरिस्टिक के बारे में बात करूंगा, डिस्निया, फीलिंग ऑफ हैवीनेस या सांस फूलना, है ना, फटीग, थकान हो जाना। तो क्योंकि हमारे दिमाग में एक नॉर्मल परसेप्शन यही है कि थकान होगा तो एनीमिया होगा, थकान होगा तो इसको जॉन्डिस होगी, थकान होगा तो इसको कोई वायरल इन्फेक्शन होगा, हम इतना ही सोच पाते हैं। हम कभी इतना नहीं सोच पाते कि इसके और भी कारण हो सकते हैं। थकान आपकी हार्ट एसोसिएटेड हो सकती है, थकान आपकी एनीमिया की वजह से हो सकती है, थकान आपकी लिवर की मेटाबॉलिज्म गड़बड़ होने की वजह से हो सकती है। तो बहुत सारे सिम्टम्स हमको इसके देखने, क्योंकि इसके जो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है वो बहुत जनरल हैं, इसीलिए हम इतना ज़्यादा कभी सोच नहीं पाते। बट
मैं तुम लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर तुम पढ़ रहे हो, है ना, अगर आप क्लिनिकल पढ़ रहे हो तो आपका दिमाग हर उस डायमेंशन में जाना चाहिए जो उसके लिए रेस्पॉन्सिबल हो सकती है। आपको पता है कि हार्ट की फंक्शनिंग अगर इम्पेयर्ड होती है तो वो आपको किस तरीके से मैनिफेस्ट कर सकती है। आपको पता होना चाहिए कि आपके लिवर की फंक्शनिंग किस तरीके से मैनिफेस्ट कर सकती है। आपको पता होना चाहिए कि आपकी मसल्स की वीकनेस किस तरीके से, आपको पता होना चाहिए कि आपकी ब्लड की जो है पैथोलॉजी किस तरीके से मैनिफेस्ट होती है। तो अगर ये मैनिफेस्टेशन होंगे तो हम इसको जरूर डायग्नोज कर पाएंगे और सही समय पे पेशेंट को इलाज दे पाएंगे। कई बार ये लेटर स्टेज में पता चलता है और गांव देहात के पेशेंट को डॉक्टर समझाने के लिए बोल देता है कि भैया तुम्हारे दिल के वाल्व जो है सिकुड़ गए हैं। तो सिकुड़ने का मतलब सीधा सा मतलब स्टेनोसिस हो गई है, नैरोइंग हो गई है। और हालांकि ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल तो नहीं है, क्योंकि मेरे रियल फैमिली में मैंने करवाया था ये 4 साल पहले। तो इसका वाल्व ट्रांसप्लांटेशन का प्रोसेस है, मैंने अपने मामा जी का करवाया था अहमदाबाद में बहुत बड़े हॉस्पिटल में, लेकिन ज़्यादा दिन चले नहीं वो। इसको रिप्लेस करते हैं, अपन बात करेंगे इस पे वॉल्व का रिप्लेसमेंट क्या है ये, है ना, और किस तरीके से, क्योंकि ये मेटेलिक नेचर के होते हैं तो इसमें एनीमिया वगैरह के ज़्यादा चांस रहते हैं, ब्लड क्लॉट बनने के ज़्यादा चांस रहते हैं, डैमेज क्योंकि ये प्रोसेस मैकेनिकल है, तुम लोग सब समझ रहे हो। वॉल्व का क्लोज होना बंद होना, क्लोज होना बंद होना, ये मैकेनिकल प्रोसेस है। तो बार बार उसमें क्लोज ओपन क्लोज ओपन क्लोज, और 1 मिनट में अपना हार्ट कितनी बार धड़क रहा है जानते ही हो। तो उस दौरान आरबीसी का भी डिस्ट्रक्शन अच्छा खासा होता है, आरबीसी डैमेज होती है। तो ऐसे व्यक्ति को एनीमिया हमेशा ही लगभग बना रहता है, इसमें हमेशा डर रहता है कि कोई ब्लड क्लॉट न बन जाए। इसीलिए हम वारफेरिन लाइक जो भी एंटी कोगुलेंट दवाइयाँ हैं हमारी, जो ब्लड डाइल्यूएंट हैं, जो हमारे ब्लड को पतला करते हैं, उन दवाओं को हमेशा ये पेशेंट उसी पर रहता है। तो बड़े रिस्क फैक्टर हैं, इस पर चर्चा करेंगे। स्टेनोसिस से मतलब एक रफ डायग्राम में अगेन ड्रॉ करूंगा, उस डायग्राम से समझाने की कोशिश करूंगा तुम लोगों को। ये समझो अगेन 4 चेम्बर्ड हार्ट है हमारा, और इस 4 चेम्बर्ड में फिर वही वॉल्व है ना, आपको याद रखना है, दैट इज द ट्राइकस्पिड और दैट इज द बाइकस्पिड और मिट्रल वॉल्व। अब हमने बात की कि देखो भैया जो आपका स्टेनोसिस का प्रोसेस है, अगर स्टेनोसिस सिंपल भाषा में समझो कि आपके एट्रिया से वेंट्रिकल्स में ब्लड का रन डाउन हो रहा था, अगर ये वॉल्व मेरा सिकुड़ जाएगा, अगर ये नैरो हो जाएगा, तो क्या जिस स्पीड से जिस गति से ब्लड आ रहा था नॉर्मल, क्या उस गति से ये ब्लड आ पाएगा? नहीं आ पाएगा। और नहीं आएगा तो यहाँ पर अगर एरिया कम होगा, जैसे मैंने बताया सिकुड़ जाने की वजह से अगर एरिया कम हो जाएगा तो वहाँ से ब्लड जब पास होगा तो ये डिले प्रोसेस हो जाएगा, और यहाँ पर एक सॉरी यहाँ पे एक साउंड का प्रोडक्शन होगा, उसको भी अपन क्या कहेंगे? मरमर कहेंगे। तो आपको याद रखना है आइदर ट्राइकस्पिड एरिया, आइदर बाइकस्पिड और मिट्रल एरिया, आइदर सेमिलुनर एरिया, अगर इनमें कहीं पर भी वाल्व का सिकुड़ना होता है तो इसी जगह के आधार पर फिर वही नाम दे देंगे। तो जब सॉरी जो हमने रिगर्गिटेशन में लिखा था उसी तरीके से यहाँ पे लिखेंगे, दैट इज द मिट्रल स्टेनोसिस, मिट्रल स्टेनोसिस। इसी तरीके से यहाँ पे लिखेंगे एओर्टिक स्टेनोसिस। इसी तरीके से आपका इधर लिखेंगे दैट इज द पल्मोनरी स्टेनोसिस। किसी को बोरिंग तो नहीं लग रही है ये क्लास? किसी को ऐसा लग रहा है कि ये क्या चल रहा है, बोरिंग मामला? अरे मैं कुछ पूछ रहा हूं, किसी को ऐसा तो नहीं लग रहा कि ये मामला बोरिंग सा चल रहा भैया? एनीवन? ओके। देखो रीजन क्या है कि ये जो एरिया में पढ़ा रहा हूँ है ना, क्लिनिकल की तुम बहुत सारी क्लास देखोगे, या तो बहुत अच्छे लेवल पर कोई पीजीवीजी के लिए पढ़ा रहा होगा तब लोग बताते हैं, या आपका जो क्या है ये कह सकते हो कि थोड़ा सा लेवल हटके है ना, जनरल प्रैक्टिशनर के लिए अपन ज्वाइन कर लेते हैं, वो लोग इसको नहीं पढ़ाते, इतना डिटेल में कभी नहीं जाते हैं, है ना, क्योंकि उनका मानना ऐसा है, अपन का मतलब जनरल प्रैक्टिशनर की उम्मीद इतनी की जाती है कि दर्द बुखार जुकाम ठीक करने के बाद अगर कोई भी केस है देन यू हैव टू जस्ट रेफर इट टू द हायर सुपर स्पेशलिटी सेंटर, है ना। अपन से ये उम्मीद की जाती है कि जो जनरल प्रैक्टिशनर बैठा है एक देहात में एक कस्बे में, उससे ये कहा जाता है कि भैया तुम वही है दर्द बुखार सही कर लो, बीपी कंट्रोल कर लो, दैट इज एनफ फॉर यू, है ना। एंड आफ्टर दैट इफ समथिंग रॉन्ग देन यू जस्ट सेंड टू द स्पेशलाइज्ड पर्सन। लेकिन मेरा मानना यह है कि स्पेशलाइज्ड पर्सन पर भी तब भेज पाओगे जब आपको इनिशियली आप डिटेक्ट कर पाएंगे। पता चला अपन ऐसे ही अपना धनिया पानी उसको दे रहे थे और
हम उसे डिटेक्ट ही नहीं कर पा रहे थे वास्तव में है क्या ये। तो इसको डिटेक्ट करने के लिए थोड़ा सा डिटेल में जा रहा हूँ, और अगर किसी को ऐसा लग रहा हो कि ये थोड़ा सा मतलब बोरिंग टाइप का टॉपिक हो रहा है तो बता सकते हो तुम लोग, क्योंकि मेरे पास इसको, मैं तो यही कहूँगा कि स्किप ना किया जाए, लेकिन फिर भी तुम लोगों को लग रहा हो तो मैं स्किप कर सकता हूँ। वैसे 2-3 मुश्किल से 10 से 12 मिनट और लूँगा, फिर ये टॉपिक तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, किसी को दिक्कत तो नहीं हो रही है भाई? खासकर लड़कों से पूछ रहा हूँ, अभिज्ञान चल रहा है मामला सही? ठीक है, ओके। तो अब मैं इस एरिया को जो क्या है, मैंने तुमको स्टेनोसिस के बारे में बताया, मैंने रिगर्गिटेशन के बारे में बताया। अब मैं डालता हूं केस नंबर 1। अब ये 4 केस हैं, इस 4 केस में आपकी बहुत सारी चीजें कवर हो जाएंगी, और इतना अगर समझ लिया तो आप हार्ट की बहुत अच्छी एग्जामिनेशन करके एक प्रॉपर जो है रूल आउट कर सकते हो कि इसको क्या प्रॉब्लम है। केस नंबर 1 में लिखेंगे मिट्रल रिगर्गिटेशन, या इसी को शॉर्ट में लिख देंगे MR, मिट्रल रिगर्गिटेशन एंड ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन, TR। तो मैंने MR और TR लिखा है भैया, जानकारी के लिए अपने ब्रैकेट में यहां पर लिखेंगे मिट्रल रिगर्गिटेशन, और लिखेंगे ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन, ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन। अब तुम लोगों को इतना दिमाग में समझ में आने लगा होगा कि देखो भैया जो मामला है ये मिट्रल रिगर्गिटेशन हमको कहाँ मिल रहा है, मिट्रल वॉल्व हमारा लोकेटेड है बिटवीन द लेफ्ट एट्रिया लेफ्ट वेंट्रिकल, और आपका ट्राइकस्पिड एरिया, ट्राइकस्पिड जो एरिया यानी ट्राइकस्पिड जो वॉल्व है वो आपका अवेलेबल है, यानी लोकेटेड है इन बिटवीन द राइट एट्रिया एंड राइट वेंट्रिकल। क्या मेरी ये बात समझ में आ रही है? मैं क्या बोल गया? ये मिट्रल रिगर्गिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन का मतलब मैं कौन से दो वालों की बात कर रहा हूं भैया, समझ में आ रहा है? जब आपके एट्रिया ओपन हो रहे हैं रेस्पेक्टिव वेंट्रिकल्स में। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अरे क्या मैं ये बात समझा पा रहा हूं? मिट्रल, ओके। तो मिट्रल रिगर्गिटेशन का मतलब क्या है कि भैया जब आपका मिट्रल वॉल्व ओपन हो रहा है और इसी तरीके से ट्राइकस्पिड वॉल्व का रिगर्गिटेशन यानी वो बंद हो रहा है, सॉरी मैं ओपन बोल रहा हूँ 2 बार, आपको याद रखना है वॉल्व बंद हो रहा है, यानी मिट्रल वॉल्व बंद हो रहा है, ट्राइकस्पिड वॉल्व बंद हो रहा है, और उसके बंद होने की वजह से भी बैक फ्लो हो रहा है। यानी मैं इसे डायग्राम छोटा सा ड्रॉ कर दूं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। यानी इस तरीके से ये आपका 4 चेम्बर्ड हार्ट है, और ये आपका ट्राइकस्पिड वॉल्व है, ये बाइकस्पिड वॉल्व है ना, यह मिट्रल वॉल्व है। तो इसके क्लोजर होने की वजह से बैक फ्लो हो रहा है, इसको मैं बोल रहा हूं मिट्रल रिगर्गिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन रिस्पेक्टिवली। तो अब पहला जो केस है आपको याद रखना है ड्यूरिंग द वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन। अब इसमें क्योंकि वेंट्रिकुलर मैंने बताया है ये कॉन्ट्रैक्ट करेंगे है ना, तभी ना बैक फ्लो जाएगा। तो ये दोनों ही कंडीशन में आपको याद रखना है, नीचे इसी में लिखना है MR और TR के नीचे लिख लेना है ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, यानी इसी को अपन क्या कह रहे हैं, सिस्टोल लिखोगे, ड्यूरिंग द सिस्टोल वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, या इसी को अपन सिस्टोल लिखेंगे। अब आपको याद रखना है ब्लड रिगर्गिटेट इन, ब्लड रिगर्गिटेट इन regurgitate in aorta, that is, अब आपको लिखना है टर्बुलेंस ब्लड फ्लो and hence murmur production, यानी मैंने बताया कि वेंट्रिकल जब आपका कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, सिस्टोलिक प्रोसेस हो रही है, तो आपको याद रखना है कि ब्लड का रिगर्गिटेशन कहाँ पे हो रहा है, ब्लड का रिगर्गिटेशन हो रहा है, यानी जो
टर्बुलेंट ब्लड फ्लो हो रहा है, उसकी वजह से मरमर साउंड प्रोड्यूस हो रही है। और इसी प्रोसेस को आपको याद रखना है कि इसी को अपन कहते हैं सिस्टोलिक मरमर। क्या बोलेंगे, इसी में लिखेंगे मरमर की जगह नीचे सिस्टोलिक मरमर, सिस्टोलिक मरमर। यानी मैंने ये बताया कि जब आपका वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट किया तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट के दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होगी, नॉर्मल साउंड मैंने पहले बताया कि नॉर्मली जो साउंड प्रोड्यूस होती है ब्लड के फ्लो के दौरान कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होती है, लेकिन ये बैक फ्लो हो रहा है तो इस बैक फ्लो के दौरान सिस्टोल के दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होगी उस साउंड को ही अपन क्या कहते हैं, सिस्टोलिक मरमर कहते हैं। या इसी का दूसरा नाम, और इसी का दूसरा नाम है होलो सिस्टोलिक मरमर, होलो सिस्टोलिक मरमर, होलो सिस्टोलिक मरमर। होलो सिस्टोलिक क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इंटायर द सिस्टोल, ड्यूरिंग द इंटायर सिस्टोल, जब तक सिस्टोल की प्रोसेस हो रही है तब तक ये साउंड प्रोड्यूस होगी। कौन कौन सी साउंड प्रोड्यूस होंगी, तो आपको फिर ऊपर ही पॉइंट पे आना है कि आपका मिट्रल रिगर्गिटेशन हो रहा होगा या आपका ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन हो रहा होगा, उसके दौरान आपको जो साउंड सुनाई देगी उसको क्या कहेंगे, सिस्टोलिक मरमर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जब वेंट्रिकल आपका कॉन्ट्रैक्ट कर रहे होंगे, उन वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्टर के दौरान ये आपको राइट और लेफ्ट साइड दोनों ही जगह ऑब्जर्व करना है, क्योंकि राइट साइड में आपका ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन है, लेफ्ट साइड में आपका मिट्रल रिगर्गिटेशन है। तो ये दोनों साउंड ड्यूरिंग द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ हार्ट, दैट इज ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन आपको सुनाई देंगी और ये कंप्लीट प्रोसेस होगा, इसीलिए इसको होलो सिस्टोलिक मरमर कहते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है तुम लोगों को? तो मिट्रल रिगर्गिटेशन या ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन कब होगा, ये बात समझ में आ रही है? मिट्रल रिगर्गिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन कब होगा, ये बात समझ में आ रही है? हाँ और ना? अरे क्या मेरी बात समझ में आ रही है भैया? ठीक है, नेक्स्ट बात करने वाला हूं केस नंबर 2, है ना। समझौता नहीं करेंगे भैया, है ना, क्योंकि ये कोई सत्यनारायण की कथा नहीं है। अगर नहीं समझ में आएगा तो पूछ लेंगे, क्योंकि ये ऊपर से उड़ जाती। हाँ, उसका देखो मतलब मैं ये समझाना चाह, इसीलिए तो कह रहा था, सुनो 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 सुनो। अच्छा मैंने रीगर्गिटेट लिख दिया है, सही है, सॉरी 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 सॉरी, बिल्कुल सही है, मैंने ये बोल दिया है ना रीगर्गिटेट इन अयोटा, क्या एट्रिया लिखना चाहिए था, सॉरी मैंने गलत लिख दिया है क्या। एक मिनट में लेके आता हूं बैक, मैं भूल गया हूँ कहाँ पे। ब्लड रीगर्गिटेट इन अयोटा गलत लिख दिया भैया, एट्रिया लिखेंगे, है ना। किसने पकड़ा, कौन पकड़ा भैया इसको? आयशा, ओके थैंक यू भैया। इसको लिखेंगे ब्लड रिगर्गिटेट, भैया यही तभी तो कह रहे हैं कि मैं जो बोल रहा हूं सब सुन रहे हैं। मीनाक्षी क्लास में है कि नहीं है? एट्रियम लिखेंगे भैया, भैया थोड़ा सा दिमाग दौड़ाओ, है ना। अभी मैंने तुमको समझाया, तुम देखो ये डायग्राम भी ड्रॉ कर रहा हूं यहाँ पे, तुम डायग्राम से भी नहीं देख पा रहे हो, है? चलो थैंक्स टू आयशा। देखो यानी अब तुम लोगों को यह समझ में आना चाहिए कि ब्लड का बैक फ्लो, क्योंकि अभी तो मैंने बताया वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो बैक फ्लो ऊपर की तरफ जाएगा ना। अरे क्या बात समझ में आई भैया? नहीं समझ में आ रहा है? ओके, तो अब केस नंबर 2 की तरफ हम लोग चलते हैं। यानी मैंने पहला केस तुम लोगों को बताया है वो है मिट्रल रिगर्गिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन। ये टर्मिनोलॉजी बड़ी इंपॉर्टेंट है। मिट्रल रिगर्गिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्गिटेशन कब प्रोड्यूस होते हैं? तो ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। नेक्स्ट जो केस नंबर 2 ले रहा हूं मैं, केस नंबर 2 में आपको लिखना है इसके आगे, दैट इज द ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, टीएस और एमएस। ये एमएस कौन है? टीएस एंड एमएस। एमएस का मतलब मिट्रल स्टेनोसिस। यानी जैसे रिगर्गिटेशन के 2 केस बताए, ऐसे ही आपको याद रखना है कि स्टेनोसिस कहाँ हो रही है? ट्राइकस्पिड और मिट्रल में। अभी तो रिगर्गिटेशन बताया भैया, अभी मैंने स्टेनोसिस बता रहा हूँ उसी तरीके से। यानी अभी मैंने बैक फ्लो बताया था, अब आपको मैं बता रहा हूँ वॉल्व की नैरोइंग होने की वजह से
यहाँ पे जो कंडीशन होगी तो आपको याद रखना है, इसी में ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस एंड मिट्रल स्टेनोसिस, मिट्रल स्टेनोसिस। क्या बात क्लियर हो रही है ये तुमको? अरे क्या बात समझ में आ रही है भैया? स्टेनोसिस का मतलब अभी तो मैंने बताया था कि आपके जो वॉल्व हैं वो नैरो हो रहे हैं। कौन से वॉल्व नैरो हो रहे हैं? तो अभी जिनको मैंने रिगर्गिटेट बताया था यानी बैक फ्लो हो रहा था, अब अगर नैरोइंग होगी तो नैरोइंग के केस में अभी मैंने पीछे वैसे डायग्राम बना दिया है, लेकिन फिर भी दिमाग नहीं दौड़ा रहे हो इसीलिए अगेन डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ। ये वॉल्व आपके अगर नैरो हो जाएंगे तो ब्लड का फ्लो ऊपर से नीचे आएगा, सही से नहीं आ पाएगा, उस दौरान ये साउंड प्रोड्यूस होगी। तो ये जो साउंड प्रोड्यूस होगी आपको लिखना है टर्बुलेंस प्रोड्यूस, है ना, या साउंड प्रोड्यूस ऐसे लिख लो, टर्बुलेंस प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग डायस्टोलिक ड्यूरिंग द डायस्टोलिक और डायस्टोलिक, इसीलिए इसी को अपन क्या कह सकते हैं, इसी में लिख लेंगे डायस्टोलिक मर्मर। अब मैं तुम लोगों को एक बात पूछना चाह रहा हूं कि जब आपका वेंट्रिकल क्या करता है, रिलैक्स करता है, तो ये इतनी बात आप लोगों ने तैयारी के दौरान भी पढ़ी होगी कि आपका 70% ब्लड ऑफ एट्रिया गोज इनटू द वेंट्रिकल ड्यू टू द ग्रेविटेशनल पुल। क्या ये मेरा शब्द किसी को पल्ले पड़ रहा है? मैं क्या बोल रहा हूँ ये सुना है किसी ने पहले? आपके जनरली आपका जब वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा होता है तो उस कंडीशन में एट्रिया का ब्लड स्वतः ही किस में आ जाता है, वेंट्रिकल्स में। और कितना? 70%। यानी एट्रियल सिस्टोल से मात्र 30% जो ब्लड है फोर्सफुली पुश किया जाता है वेंट्रिकल में, बाकी 70% ब्लड स्वतः आ जाता है। क्या ये बात जनता को पता है पहले से? अरे क्या ये बात? हाँ, तो इस बात को ध्यान रखेंगे कि ये जो प्रोसेस प्रोड्यूस हो रही है यानी डायस्टोलिक जो मर्मर प्रोड्यूस हो रही है, ये तब प्रोड्यूस हो रही है जब आपका वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा है। और मैंने आप लोगों को नहीं बताया है तो आपको पहले से पता होगा, कार्डियक साइकिल जब तुमने पढ़ी होगी फिजियोलॉजी में, तो कार्डियक साइकिल में आपने देखा होगा कि वहाँ पर जो प्रोसेस होती है उसमें आपने पढ़ा होगा सिस्टोल है, डायस्टोल है, यानी कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन है। उसके बाद आपने पढ़ा होगा वेंट्रिकुलर डायस्टोल, है ना, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। अब आपने वहां एक शब्द पढ़ा होगा जॉइंट डायस्टोल। क्या पढ़ा है किसी ने? जॉइंट डायस्टोल का मतलब क्या होता है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ जॉइंट डायस्टोल? अरे व्हाट इज द मीनिंग ऑफ जॉइंट डायस्टोल? फिजियोलॉजी उड़ी पड़ी है जनता की, इसका मतलब? हाँ बोलो। वेंट्रिकल और एट्रिया, कौन बोल रहे हैं ये? नाजिरा कौन बोल रहे हैं भैया? नाम तो बता दो, मैं नाम नहीं दे। आकांक्षा, ठीक है। आकांक्षा ने बताया कि देखो भैया बिल्कुल सही बताया इन्होंने। आकांक्षा ने कहा कि जब वेंट्रिकल्स और आपके एट्रिया रिलैक्स कर रहे होते हैं तो उसको जॉइंट अपन क्या कहते हैं, डायस्टोल कहते हैं। क्या आकांक्षा जॉइंट सिस्टोल पॉसिबल है? जॉइंट सिस्टोल पॉसिबल इन द कार्डियक साइकिल इज? जॉइंट सिस्टोल पॉसिबल है, क्यों? आप लोगों ने देखा होगा, ये नीट के दौरान भी ये सवाल आता था, विच प्रोसेस इज नॉट पॉसिबल ड्यूरिंग द कार्डियक साइकिल। एकदम सही बता रही हैं कि भैया नहीं पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि अगर जॉइंट सिस्टोल हो रहा है ना, अब कार्डियक साइकिल में आप लोगों ने पढ़ा है, मैं बहुत ज़्यादा उसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता, लेकिन जनता के लिए इशारा काफ़ी है कि कार्डियक साइकिल उड़ी पड़ी है ज़्यादातर की। तो भैया देख लेना कि कार्डियक साइकिल में 0.8 सेकंड में कौन कौन से प्रोसेस, 0.3 सेकंड में क्या होता है, 0.5 सेकंड में क्या होता है, बड़े अच्छे से देख लेना डिवीजन को। तो मैं तुम लोगों को ये बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे कि जो प्रोसेस हो रही है ड्यूरिंग द डायस्टोल के दौरान, तो डायस्टोल में आपका क्या हो रहा है, देखो इस डायग्राम को दोबारा से जो मैंने अभी ड्रॉ किया है कि भैया आपका ब्लड रन डाउन कर रहा है किसमें, वेंट्रिकल्स में। कहाँ से? एट्रिया से।
तो ये प्रॉपरली रन डाउन नहीं कर पाएगा क्योंकि ये वॉल्व साले सिकुड़ चुके हैं, ऑब्स्ट्रक्शन हो चुका है यहाँ पे। तो इस दौरान एक साउंड प्रोड्यूस होगी, उसको अपन कहते हैं डायस्टोलिक मर्मर। तो डायस्टोल के दौरान जो प्रोड्यूस होती है वो उसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस और मिट्रल स्टेनोसिस। जनता याद रखना, ये रिपोर्ट में यही शब्द मिलेंगे। जब ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस हो रही है या आपकी मिट्रल स्टेनोसिस हो रही है तो आप समझ जाना कि भैया ये वॉल्व इन भाई साहब के सिकुड़ चुके हैं। और ये वॉल्व अगर सिकुड़ चुके हैं, और ये कब हो रहा है, डायस्टोल, जब आपका हार्ट रिलैक्स है उस दौरान आपको एक साउंड मिल रही है। जब आपका हार्ट डायस्टोल की फेज में उस समय साउंड मिल रही है तो समझ जाना कि ये स्टेनोसिस की वजह से हो रहा है। लेकिन जब आपके हार्ट, अभी मैंने पिछला टॉपिक केस नंबर 1 पढ़ाया तो मैंने बताया था कि कॉन्ट्रैक्शन के दौरान अगर कोई साउंड आ रही है तो समझ जाना ये रीगर्गिटेशन की साउंड है, ये स्टेनोसिस की नहीं है। स्टेनोसिस तो रिलैक्स के दौरान साउंड प्रोड्यूस करता है, जबकि रीगर्गिटेशन आपका कॉन्ट्रैक्शन के दौरान साउंड प्रोड्यूस करता है। क्या मैं क्लियर कर पा रहा हूं जनता को, क्या बोल रहा हूं मैं ये? अरे स्टेनोसिस यानी मिट्रल रीगर्गिटेशन और मिट्रल स्टेनोसिस में जनता डिफरेंशिएट कर पाएगी। regurgitation will produce during the contraction while the stenosis जो हो रही है, यानी stenosis can be diagnosed during the diastolic process। अगर stenosis वाल्व का सिकुड़ना अगर आपको पहचान करना है, इसका मतलब ये है कि जब आपका हार्ट किसमें होगा, डायस्टोलिक फेज में होगा, उस दौरान कोई साउंड आ रही है तो वो आपको इंडिकेट कर रही है कि भैया ये स्टेनोसिस की वजह है। Am I clear or not? क्या मैं समझा पा रहा हूं? ये शब्दों को बार बार रिपीट कर रहा हूं। रिगर्गिटेशन और स्टेनोसिस कैसे आइडेंटिफाई करेंगे हम, कैसे लिखेंगे कि दिस पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम द मिट्रल रिगर्गिटेशन और मिट्रल स्टेनोसिस। तो अगर आपको हार्ट की रिलैक्स स्टेट में कोई साउंड प्रोड्यूस होती है, इन दैट केस यू विल डिफाइन इट इज द ड्यू टू स्टेनोसिस। लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्शन के दौरान कोई साउंड आती है तो दैट विल बी ड्यू टू रिगर्गिटेशन। एम आई क्लियर? अरे क्या मैं समझा पा रहा हूं? ओके, केस नंबर 3। अब मैं बात करने जा रहा हूं केस नंबर 3 की, और केस नंबर 3 में आपको एक नया, तो यहां पे लिखेंगे केस नंबर 3। केस नंबर 3 में आपको 2 पॉइंट लिख रहे हैं, दैट इज द पीएस और एएस। भैया ये पीएस और एएस क्या है? तो अब जनता अपने सुविधा के लिए यहां पे लिखेगी, दैट इज द पल्मोनरी स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस, और साथ में इधर लिखेंगे आयोटिक स्टेनोसिस, आयोटिक स्टेनोसिस। यानी जो केस नंबर 3 है दैट इज द पीएस और एएस, आपको जो ध्यान रखने हैं, आपको याद रखना है कि इस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है ये किस वजह से हो रही है। तो आप लिखेंगे नैरोइंग, ड्यू टू narrowing of pulmonary and aortic valve, pulmonary and aortic valve। अब आप लोगों को याद ही है, मैं इन वॉल्वों के नाम नहीं बताना चाह रहा हूं क्योंकि तुम लोग जानते हो, इसी को सेमिलुनर वॉल्व भी कहते हैं अपन। तो ये जो साउंड प्रोड्यूस होगी, यानी स्टेनोसिस अगर आपकी पल्मोनरी आर्टरी के वॉल्व में सिकुड़न हो रही है या आयोटा के वॉल्व में सिकुड़न हो रही है, तो उस दौरान आपको जो साउंड प्रोड्यूस होगी, अब इसी के नीचे आप लिखेंगे फोर्सफुल वेंट्रिकुलर ड्यूरिंग, ऐसे लिखेंगे ड्यूरिंग द फोर्सफुल वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। यानी जब आपका वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उस दौरान ये साउंड आ रही है, और इसी को भी अपन क्या कहेंगे, सिस्टोलिक मर्मर। तो सिस्टोलिक मर्मर मैंने पहले भी बताया है, ध्यान रखेंगे। लेकिन अगर ये आपको किस में मिल रही है, आयोटिक यानी पल्मोनरी स्टेनोसिस और आयोटिक स्टेनोसिस हो रही है, तो इस बात को आपको याद रखना है, क्योंकि मैं इसके एरिया पहले ही बता चुका हूं। ये अगर स्टेनोसिस की साउंड ड्यूरिंग द कॉन्ट्रैक्शन, ध्यान रखना, उससे कंफ्यूज नहीं करना केस नंबर 1 से। अगर ये साउंड आपको सिस्टोल के दौरान मिल रही है, और कहाँ मिल रही है, क्योंकि आप दोनों पहले से बहुत अच्छे से जानते हैं कि आयोटिक एरिया
और पल्मोनरी एरिया हमारे कहाँ पर हैं, तो मैंने बताया था aortic एरिया इज लोकेटेड इन द सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस लेटरल टू द स्टर्नम इन द राइट साइड। और उसी तरीके से आपका पल्मोनरी एरिया मैंने कल बताया था, पल्मोनरी एरिया इज लोकेटेड इन द सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस और लेफ्ट साइड लेटरल टू द स्टर्नम। क्या जनता को ये सब पल्ले पड़े कि उड़ गए ऊपर से? मैंने कल ये दोनों एरिया बताए थे तुम लोगों को, अगर याद आ रहे हैं तो। अभिज्ञान तुम तो आज एग्जामिन करके गए हो है ना? हाँ, तो मैंने फिर बता रहा हूं कि आपके दो एरिया जो मैं बार बार बोल रहा हूं कि जो आपका पल्मोनरी एरिया है वो आपका कहां पे है, पल्मोनरी एरिया आपको पता है दैट इज द सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस और लेफ्ट साइड में है, जबकि आपका एयोटिक एरिया है वो आपका सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस राइट साइड में है। वहां पर कॉन्ट्रैक्शन के दौरान अगर साउंड प्रोड्यूस हो रही है तो भैया आप लिखोगे इट इज ड्यू टू द पल्मोनरी स्टेनोसिस एंड एयोटिक स्टेनोसिस। एम आई क्लियर? अरे क्या मैं जनता को समझा पा रहा हूं? ठीक है, केस नंबर 4 और ये जो का टॉपिक आपका समापन की ओर है। केस नंबर 4 में अपन जानेंगे 2-3 बातें और। केस नंबर 4 में लिखेंगे आयोटिक रिगर्गिटेशन और पल्मोनरी रिगर्गिटेशन, AR एंड PR, AR और PR ड्यूरिंग द। अब ये क्योंकि ये रिगर्गिटेशन की वजह से प्रोड्यूस यानी रिगर्गिटेशन हो रहा है यानी बैक फ्लो हो रहा है, तो आपको लिखना है ड्यूरिंग द डायस्टॉल, ड्यूरिंग डायस्टॉल। ये डायस्टॉल के प्रोसेस दौरान ये साउंड प्रोड्यूस होती है। और डायस्टोलिक कॉन्ट्रैक्शन डायस्टोलिक प्रोसेस, तो आपको डायस्टोलिक प्रोसेस के दौरान जो साउंड आ रही है उसमें अगर प्रोड्यूसेस, तो अगर इसमें आपका केस नंबर 4 में मैं बता रहा हूं कि AR का मतलब आयोटिक रिगर्गिटेशन और PR का मतलब पल्मोनरी रिगर्गिटेशन। इसको शॉर्ट में अपने ब्रैकेट में लिख लेंगे भैया सुविधा के लिए। आयोटिक रिगर्गिटेशन और पल्मोनरी रिगर्गिटेशन ये जो प्रोड्यूस हो रही हैं ये आपकी कब हो रही हैं, जब आपका डायस्टोलिक प्रोसेस हो रहा है यानी हार्ट जब आपका रिलैक्स कर रहा है, तो इस दौरान जो साउंड प्रोड्यूस होती है इसको बोलते हैं डायस्टोलिक मर्मर, डायस्टोलिक मर्मर। ये चारों केस जनता को समझ में आए कि नहीं? डायस्टोलिक मर्मर का डायग्राम मैं अगेन ड्रॉ कर रहा हूं ताकि आप लोगों को क्लियर और हो जाए। ये आपका 4 चैम्बर्ड हार्ट है, ये आपके जो है वॉल्व लोकेटेड हैं, आपको ध्यान रखना है। तो क्योंकि मैंने अभी बताया कि आपके ये जो वॉल्व हैं इस तरीके से आपको याद रखना है, पल्मोनरी वॉल्व है ना, तो ये पल्मोनरी एरिया में अगर बैक फ्लो हो रहा है तो आपको याद रखना है कि यहाँ रिगर्गिटेशन। इसी तरीके से आपका आयोटिक एरिया में रिगर्गिटेशन हो रहा है तो ये बैक फ्लो ब्लड हो रहा है। और ये एरिया आपको हर बार आइडेंटिफाई करने हैं, पल्मोनरी एरिया कहाँ पे है, डायस्टोलिक एरिया सॉरी आपका आयोटिक एरिया कहाँ पे है, आपका ट्राइकस्पिड एरिया कहाँ पे है, आपका मिट्रल एरिया कहाँ पर है। इसी के आधार पर अदर देन द नॉर्मल साउंड अगर कोई प्रोड्यूस होती है तो अपन उसको क्या कहते हैं, मर्मर कहते हैं। और इन डिफरेंट मर्मर को डायग्नोज करने के लिए एक अच्छी क्वालिटी का स्टेज चाहिए, एक अच्छा प्रिसीजन, और ये कह सकते हो कि आपका इन्वायरमेंट थोड़ा सा रिलैक्स स्टेट में होना चाहिए, वहाँ बहुत ज़्यादा दुनिया भर की साउंड प्रोड्यूस नहीं होनी चाहिए, और आपने मल्टीपल पेशेंट को देख करके इस चीज़ को आप डायग्नोज कर पाओगे। नॉर्मल ढक ढक सुन लेना, मैंने पहले भी बताया है, किसी भी तरीके का कोई भी उस चीज़ का मतलब नहीं है, वो बस एक साइकोलॉजिकल खेला है जो मरीज के साथ अपन खेलते आए हैं और खेलते रहेंगे। लेकिन अपन को अगर सही किसी मायने पे पहुंचना है, सही किसी मीनिंग पे पहुंचना है, तो हमको इन चीज़ों को ध्यान देना होगा। तो आज के इस टॉपिक को यहीं तक रखते हैं, बाकी किसी का कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं।